अस्सलाम वालेकुम। ह्यूमिडिफायर यूज़ करने का तरीका ये है कि इसके टैंक को खोल के उसके पीछे की कैप को उतार के उसके अंदर पानी भरें। इसके टैंक में 3 लीटर तक पानी आ सकता है। पानी भरने के बाद जो खुशबू आपको पसंद हो उस खुशबू के चंद कतरे उसी पानी में मिला लें। पानी के कुछ कतरे मिलाने के बाद टैंक का कैप अच्छी तरीके से बंद कर दें और टैंक को मशीन के ऊपर फिक्स कर लें और इसको पावर प्लग से ऑन कर दें। तो इस तरह से इसमें मुख्तलिफ LED लाइट जलना शुरू हो जाएंगी और चंद ही सेकंड में ह्यूमिडिफायर अपना काम करना शुरू कर लेगा। आप चाहें तो इसके पीछे एक छोटा सा बटन होता है जिससे आप इसकी लाइट्स को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। अगर आप इसकी लाइट्स ऑफ करके यूज़ करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं और अगर आप इसकी लाइट्स ऑन करके